बरेली। आम आवाज़ पार्टी के सदस्यों ने बलात्कारियों को फांसी की सज़ा देने की मांग करते हुए फास्ट ट्रैक कोर्ट में इनके मामलों को चलाए जाने की मांग की है। इन्होंने यह भी मांग की है कि 1 महीने के अंदर इनके मामलों को निस्तारित कर दिया जाए ताकि लोगों को सबक मिल सके। इस संबंध में उन्होंने जिलाधिकारी बरेली को एक ज्ञापन भी सौंपा। जिलाधिकारी कार्यालय जुलूस की शक्ल में पहुंचे इन लोग रास्ते भर बलात्कारियों के विरुद्ध नारेबाजी करते रहे। इन्होंने यह भी मांग की कि इनको संरक्षण देने वाले लोगों को भी कतई नहीं बख्शा जाना चाहिए। महामहिम राष्ट्रपति महोदय के नाम महोदय निवेदन इस प्रकार है कि आज हमारे देश में कोई राज्य कोई शहर ऐसा नहीं बचा है जहां पर बलात्कार की खबरें ना आ रही हैं। सबसे अधिक झकझोरने वाली खबरें विगत कुछ दिनों से आ रही हैं, जिसमें 6 साल से लेकर 8 साल तक की बच्चियों के साथ 6 से लेकर 8 साल तक की बच्चियों के साथ बलात्कार व उनकी विभत्स तरीके से हत्याएं की जा रही है। बच्चों की हृदय विदारक यातनाओं से गुजरना पड़ रहा है। आज हमारे समाज को क्या होता जा रहा है कि मासूम बच्ची के बलात्कार के दोषियों को जब पुलिस गिरफ्तार करती है तो कुछ देशद्रोही बलात्कारियों के समर्थन में आ जाते हैं और सरकार के कुछ मंत्री भी उनके समर्थन में आ जाते हैं। उन्नाव कांड में एक बलात्कार की पीड़िता 9 माह से सत्ता पक्ष के विधायक पर बलात्कार का आरोप लगा रही थी, लेकिन सत्ता के दबाव में कानून ने अपना कार्य नहीं किया। न्याय पाने के लिए पीड़िता को आत्महत्या की कोशिश भी करनी पड़ी। पुलिस ने पीड़िता के पिता को ही उल्टा गिरफ्तार कर लिया, हिरासत में उसकी पीट कर हत्या कर दी गई। इन घटनाओं से जनता का विश्वास घाटी और खाकी दोनों से ही खत्म होता चला जा रहा है। सासाराम, उन्नाव, कठुआ, एरंड, सूरत, इटावा, बुलंदशहर व इसके अलावा भी बलात्कार की कई अन्य घटनाएं सामने आ रही हैं। आज हमारी माँ, बहन या बेटी घर से जब बाहर निकलती है तब हमें इस बात की चिंता रहती है वह सुबह साकुशल वापस घर पे आएगी या नहीं आएगी। महोदय, ये रेप किसी बच्ची का नहीं बल्कि बलात्कार मेरे देश की इज्जत का हो रहा है। जिस देश में महिलाओं को सीता, पार्वती, दुर्गा जैसा माना जाता है वहाँ ऐसी घटनाएं हमें अंदर से झकझोर देती हैं। निर्भया कांड के बाद यदि हमारी सरकार ने कोई ठोस कानून बनाया होता तो आज कोई भी आसिफा फिर से निर्भया ना बनी होती। महोदय, हमारा संगठन हमेशा ही महिला सुरक्षा की बात उठाता रहा है और आगे भी जब तक दोषियों को फांसी नहीं हो जाती हम आवाज़ उठाते रहेंगे। हमारी मांगें निम्न हैं। भारत सरकार से मांग है कि हर बलात्कार की सज़ा फांसी हो। कठुआ गैंगरेप और हत्या के दोषियों को फांसी की जाए। उन्नाव में दोषी विधायक की सदस्यता खत्म कर उसकी भी फांसी दी जाए। बलात्कार के केस की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में हो। सरकार इस संदर्भ में शीघ्र सख्त से सख्त कानून बनाए। 1 माह के अंदर ही दोषियों को फांसी की सजा का प्रावधान हो। कठुआ में बलात्कारियों के समर्थन में जो खुदगोई सामने आया है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कानून। बरेली से एएस न्यूज़ के लिए सोना त्रिपाठी की रिपोर्ट।